अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं व्यूवर्स। आज मैं आपके साथ लेके आई हूँ रेमेडी है खांसी की, जो कि पहले मैंने ख़ुद आजमाई है, फिर मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ। तो मैंने ये 250 ग्राम देसी अदरक लिया था, जिसको नमक के अंदर मैंने भून लिया। जब अच्छे से भून लिया तो फिर ठंडे पानी के से वॉश कर लिया। उसके बाद मैंने छिलका उतार लिया इसका। तुसी भी कहोगे कैसी कैसी रेमेडियां लैके आंदे, तो भाई मैं आपने तो पहले आजमाई है। ਜਦੋਂ बेहतर फील होया तो फिर मैं तुहाडे नाल शेयर करन लगी हाँ। यह रेमेडी मेरे हसबैंड ने मेरे नाल शेयर की तो मैनू कहंदे बना के दे। मैं क्या तुसी भी इन्ना नवे नवे टोटके मेरे वास्ते लैन दो। तो मैं क्या अच्छा चलो मेहनत हैगी ये, लेकिन मैं बना के देनी है। जे फ़र्क पाया तो फिर मैं अपने व्यूवर्स के नाल शेयर करांगी। जे ना तुहानू फ़र्क पिया तो फिर मैं भी कोई नहीं जे शेयर करना। तो खैर अल्लाह का शुक्र है कि काफ़ी उन्होंने इहदे नाल फ़र्क पिया। तो अज मैं क्या चलो मैं तुहाडे नाल भी शेयर करा, भला किसी का फ़ायदा ही हो जाए तो कोई दुआ ही दे देगा। तो लो इस तरह सारा अदरक मैं जड़ा सी उहदा छिलका उतार के तो छोटा छोटा इनू कटिंग बोर्ड पर कट लिया। कट्टन तो पहले मैं यह काम करना सी कि इनू ज़रा खुशक करना सी, लेकिन मैं बाद चों इस तरह पानी खुशक किया। उस तो बाद फिर मैं इनू मिक्सी जार दे विच पाया, थोड़ा जा विच पानी पा के ते इसदी मैं पेस्ट बना ली। बाद च मेरा दिमाग आया, मैं कि जे ना भी मैं खुशक करती तो इहदे च केहड़ी कोई सेंस सी, पानी तो फिर भी मैं पाया ही है। तो खैर पानी पा के पेस्ट बनाई, पेस्ट बना के मैं इनू पैन दे विच पाया। लो जी सारा मैं कढ़ कढ़ा के ते विच 1 टेबल स्पून देसी घ्यो का पाया। उस तो बाद मैं इनू हिलाया तो ये विच पैना सी गुड़। हुण गुड़ पैना सी ते उहनू मैं वज़न करन वास्ते वेट मशीन कड्डी। तो ये मैनू चाहिदा सी 250 ग्राम, तो कभी वध जांदा सी कभी घट जांदा सी। तो बहरहाल 250 ग्राम मैं लैके इनू छुरी दे नाल छोटा छोटा कट लिया, ताकि यह आसानी ना मैल्ट हो जाएगा गुड़ वाले मिक्सचर दे विच। तो उस तो बाद मैं ये विच 1/2 टी स्पून काला नमक, 1/2 टी स्पून हल्दी तो 1 टीस्पून मैं पाया चाट मसाला और थोड़ा जा मैं ज़ीरा पाउडर पाया। उस तो बाद फिर इन्हों मैं मिक्स कर दिता। तुसीं कहोगे रेमेडी घट है, चटपटी चीज़ बहुती है। तो खैर सारा कुछ पा के इनू पकाना है। जो ये थोड़ा गाढ़ा हो जाए, देखो थिकनेस तुहानू आप फील हो जाएगी। तो बस एक प्लेट दे विच इनू कढ़ लेना, कढ़ के तो ज़रा ठंडा कर लेना। तो उस तो बाद फिर इहदियां गोलियां बनाना। गरम गरम नू बनाओगे तो एक तो हाथ भी सड़ेगा और गोली गोल नहीं बनेगी, फैल जाएगी। इस वास्ते मैं कह रही हूँ कि ज़रा ठंडा कर लेना तो फिर हाथ नू हल्का जा ऑयल ला लेना। उस तो बाद छोटी छोटी गोलियां देखो मैं बना के ट्रे च रख ली हैं। जो ज़रा आठर गई तो चीनी का पाउडर है, चीनी मैं ग्राइंडर च पा के उन्होंने पीस लिया सी और सारी गोलियां चीनी दे विच कोटिंग कर लेना, ताकि आपस च जुड़न ना। देखो सारी गोलियां नू पाउडर ला के मेकअप शेकअप करके तैयार कर लियां गोलियां। तो उस तो बाद तुसी भावें जिपर बैग च पा के रख लो, या अगर कोई शीशे का जार है तो उहदे विच पा के रख लो। तो देखो एड्डी सोहनी, जिसले तुहानू गले च खराश महसूस होए, एक गोली कड्डो तो मूँह च रख लो, चूस लो, तुहाडी खांसी ख़त्म हो जाएगी। तो ज़रूर दसना मैनू कैसी लगी वीडियो कमेंट्स दे विच। अल्लाह हाफिज़।